Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 a.m. to 1 p.m. to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Hello, good morning students. Now, yesterday we had understood the poem, and today, first of all, you people are going to write down the rebel poem in your notebook 2 times. Page number is 33. Now, students, I'm going to give you the exercise. Number 1, word meaning. First number, rebel. To think opposite. Rebel means to say something opposite. Rebel means kuch ulta hi bolna ya karna. Number 2, create. To bring something existence. To do something new. Create means kuch acha karna, kuch naya करने की कोशिश करना. नंबर 3, प्रेफरेंस, चॉइस. प्रेफरेंस का मतलब है हम कुछ, जैसे दो चीज़ें दी है तो हम उन दोनों में से एक चीज़ भूलेंगे कि हमें ये चीज़ लेनी है. नंबर 4, रिग्रेट, फील सैड. रिग्रेट मीन्स नॉट बिकमिंग हैप्पी. Regret means dukhi hona. Number 5th, remark, comment, good or bad. To say someone or something good or bad. Fantastic, extraordinary good or attractive. Fantastic means something more, most good, कुछ अच्छा, बहुत अच्छा. Express, to convey, कुछ समझाना. Now, number 2, use the following phrases in your own sentence. अब कुछ यहाँ पे phrases हैं जो कि हमको अपनी words में sentence उसका बनाना है. To give up, we should give up our bad habits. हमें अपनी बुरी आदतों को छोड़ना है. Look for, I looked for my lost book. Number 3, look after, we are looked after by our parents. To follow, we should follow the right path. Number 5th, to eat, we should avoid to eat the junk food. Now see students, here 5 phrases I had given, and even I had given you the sentences. But in the exams, you had to write your own sentence. This is only the examples I had given you. बच्चों देखो, ये 5 मैंने दिए और 5 के sentence भी आपको बनाकर बताए हैं. अब exams में आप अपने ही sentence लिखेंगे, ना कि इसको by heart करके लिखोगे. खाली इसको समझना है. एक तरह का आपको सिर्फ एक एग्जांपल दे रखा है. नाउ स्टूडेंट्स, फाइंड इन द पोएम एन एंटोनॉमी. एंटोनॉमी मीन्स ऑपोजिट वर्ड्स. लॉन्ग, शॉर्ट. ग्रो, श्रिंक. क्वाइटनेस, डिस्टर्बेंस. सोबर, फैंटास्टिक. लॉस्ट, फाउंड. Find in the poem lines that match the following. The rebel refuses to cut his hair when everybody has short hair. Number 2, he says cats are better in the company of dog lovers. Number 3, he recommends dogs in the company of cat lovers.
He is unhappy because there is no sun when everybody is greeting the rain. He is noisy on purpose when nobody talks during the lesson. Answer the following question. If someone doesn't wear uniform to school, what do you think the teacher will say? First of all, the teacher will ask the reason for not wearing the uniform. She will explain the meaning of uniform and gives the warning not to repeat the same mistake again. Question. If someone doesn't wear uniform, what the teacher is going to do? First of all, the teacher is going to ask the reason. सबसे पहले टीचर उससे उसका रीज़न पूछेगी कि आपने आज स्कूल आते समय यूनिफॉर्म क्यों नहीं पहना। उसके बाद टीचर समझाएगी कि देखो बच्चों, जब हम स्कूल आते हैं तो हमें प्रॉपर यूनिफॉर्म में ही आना है। अगर हम यूनिफॉर्म में नहीं आएंगे तो हम कुछ अलग दिखेंगे, और अगर कुछ जेन्युइन रीज़न है तो उसे समझाएगी कि दूसरी बार आप रिपीट नहीं करना, यू शुड नॉट रिपीट दिस मिस्टेक अगेन। नंबर टू, व्हेन एवरीवन वांट्स अ क्लियर स्काई, व्हाट डज द रिबल वांट द मोस्ट। व्हेन एवरीबडी वांट्स अ क्लियर स्काई, द रिबल वांट्स द रेन। जब when everyone says that there should be no rain, the atmosphere should be good, at that time the rebel will say no, it should be rain. It is too hot, so when the rain will fall, we are going to feel very good. तो जब सब कहते हैं कि आज बारिश नहीं होनी चाहिए, अच्छा मौसम होना चाहिए, तब रिबल कहेगा कि नहीं, बहुत धूप है और आज तो बारिश हो ही जानी चाहिए। नंबर थ्री, इफ द रिबल हैज़ अ डॉग फॉर अ पेट, व्हाट एवरीवन एल्स लाइकली टू हैव। इफ द रिबल हैज़ अ डॉग फॉर पेट, एवरीवन एल्स लाइकली टू हैव अ कैट, एज कैट कीप्स द माइस अवे। व्हेन द रिबल विल हैव अ डॉग, व्हाट एवरीवन सेज। Everyone says that they want a cat because the cat are good, they keep the mice away. जब रिबल कहता, रिबल के पास डॉग होगा, कुत्ता होगा, तो सब क्या सोचते हैं? सब सोचते हैं कि हमारे पास बिल्ली होनी चाहिए, और बिल्ली चूहों को घर से दूर रखती है। Number four, what is it good? To be have a rebel. It is good to have rebels in our own society because he or she can have different ideas in their minds. This helps for the development of brain. Why it is to have a good rebel? हमें rebel क्यों चाहिए? क्योंकि अगर rebel होगा तो वो हमेशा उल्टा बोलेगा, मतलब वो हमेशा अपने mind को चलाएगा और कुछ अलग करने की उसके मन में विचार आएंगे। तो इससे कुछ अलग करने के जब विचार आते हैं तो हमारा माइंड वर्क करता है और कुछ हम उसमें अच्छा कर जाते हैं। वी ट्राई टू डू गुड एट दैट टाइम, सो द रिबल शुड बी देयर इन आवर सोसाइटी। नेक्स्ट नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव, व्हाट इज़ नॉट गुड टू बी अ रिबल वन सेल्फ। इट इज़ नॉट good to be rebel of oneself because if we always try to rebel with everyone, this create problem and everyone dislike us. Why it is not good? It is no answer. It is not good to be rebel because if we are going to talk every time opposite thing, what the other people are doing, at that time they will think that we should not ask for the decision because he is always going to speak the opposite. Hamesha
हमें रिबल की तरह नहीं बोलना चाहिए. क्यों? क्योंकि अगर हम हमेशा रिबल की तरह बोलेंगे उल्टा ही, तो सब लोग हमें क्या करेंगे, अवॉइड कर देंगे. अवॉइड करना मतलब नज़र अंदाज करेंगे. क्यों नज़र अंदाज करेंगे? क्योंकि वो सोचेंगे कि इसको तो हमेशा उल्टा ही आंसर देना, तो हम इससे सलाह क्यों लें. इस तरह सब लोग हमसे दूर हो जाएंगे और हमसे नफरत करेंगे. नाउ सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम. द पोएट डी जे एन राइट डिस्क्राइब इन द पोएम द रेबल द पीपल विद देयर डिफरेंट व्यूज. सम पीपल ऑलवेज ट्राई टू स्पीक द ऑपोजिट व्हाट अदर्स से. दिस वे समटाइम्स इट एनकरेज द डिस्कशन इन अ पॉजिटिव मैनर, बट समटाइम्स इट डिस्करेज एंड मैनी ऑफ देम ट्राई टू क्रिटिसाइज द पीपल एंड देर इज अ प्रॉब्लम बिटवीन द पीपल. अब इसकी सेंट्रल आइडिया ये है कि जो पोएट है डी जे एन राइट, उसका कहना ऐसा है कि रिबल होना भी ज़रूरी है. क्योंकि अगर रिबल होगा तो वो अपना माइंड चला के कुछ अच्छा करने की कोशिश करेगा और अच्छा डिस्कशन होगा, हमें कुछ नए व्यूज़ नए आइडिया मिलेंगे, नई सोच होगी, कुछ नया कर दिखाएंगे, तो इस तरह से अच्छी बात है. लेकिन कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि इससे हमें पूछना क्या, ये तो हमेशा ही क्या बोलेगा, उल्टा है. तो इस तरह से हर एक इंसान की सोच अलग होती है. तो हमें कभी भी जब हम किसी से बात करते हैं तो हमें सोच समझकर बात करना है. ऐसे ही नहीं कि हमेशा उसे नेगलेक्ट करना है या उसे हमेशा प्रेज करना है. जहाँ अच्छी बात होती है हम उसे माननी चाहिए, और जहाँ हमें लगे कि यहाँ पे थोड़ा गलत हो रहा है तो सीधा ही हमें गलत नहीं कहना चाहिए, हमें उसे कुछ एग्जांपल देकर समझाना चाहिए. तो इस तरह से स्टूडेंट्स, नाउ वी हैड कंप्लीटेड आवर पोएम. सो यू हैड टू लर्न द पोएम ऑल्सो, लर्न द पोएम बाय हार्ट. सो थैंक यू.